आगे बढ़ते खबरों में आपको बता दें, अस्पतालों पर साइबर हमलों का खतरा बढ़ता जा रहा है। अस्पतालों को निशाना बना रहे साइबर अपराधी हैकिंग से आईसीयू और मेडिकल सिस्टम पर भी खतरा बढ़ चुका है। डिजिटल नेटवर्क ठप होने से इलाज प्रभावित हो सकता है। साइबर सुरक्षा मजबूत करने की जरूरत अब बढ़ चुकी है। तो देखिए, देश और दुनिया में जो साइबर हमलों के बढ़ते मामले हैं, उसके बीच अब अस्पताल भी हैकर्स के निशाने पर आ चुके हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि यदि किसी अस्पताल का डिजिटल नेटवर्क या सर्वर साइबर हमले का शिकार हो जाता है तो इसका सबसे गंभीर असर आईसीयू, इमरजेंसी और ऑपरेशन थिएटर जैसी महत्वपूर्ण सेवाओं पर पड़ सकता है। आधुनिक अस्पतालों में मरीजों की निगरानी करने वाले मॉनिटर, वेंटिलेटर, दवा वितरण प्रणाली, लैब रिपोर्ट, डिजिटल मेडिकल रिकॉर्ड और कई अन्य उपकरण कंप्यूटर नेटवर्क से जुड़े होते हैं। ऐसे में यदि हैकर्स रैनसमवेयर या फिर किसी अन्य साइबर हमले के जरिए इन सिस्टमों को ठप करते हैं तो इलाज में देरी हो सकती है। गंभीर मरीजों की जान पर तक बन आ सकती है। दुनिया के कई देशों में पहले भी आपको बता दें, अस्पताल साइबर हमलों का शिकार हो चुके हैं, जहां ऑपरेशन टालने पड़े और मरीजों का इलाज प्रभावित हुआ है। विशेषज्ञों का मानना है कि अस्पतालों को अपने साइबर सुरक्षा ढांचे को लगातार मजबूत करना होगा, नियमित सुरक्षा ऑडिट कराने होंगे, डेटा का सुरक्षित बैकअप रखना होगा और कर्मचारियों को साइबर सुरक्षा के प्रति प्रशिक्षित करना होगा। भावना सिसोदिया हमारी सहयोगी हमारे साथ जुड़ चुकी है। भावना, वाकई ये बहुत बड़ी चिंता का विषय है, क्योंकि हमने देखा है एम्स जैसे और बड़े बड़े जो अस्पताल हैं वो तक नहीं बचे हैं साइबर ये जो अटैक होते हैं उससे। जी देखिए, बात बिल्कुल सही है। कहीं न कहीं ये कहा जा सकता है कि साइबर अटैक्स जो है वो लगातार जारी है और कहीं न कहीं अब हॉस्पिटल्स को लेकर भी जो है चिंता बढ़ती हुई नजर आ रही है। हॉस्पिटल में बढ़ती डिजिटल व्यवस्था के बीच साइबर हमले अब केवल कंप्यूटर सिस्टम तक ही समस्या नहीं रह गई है। वहीं अगर देखा जाए तो एक स्टडी में चेतावनी दी गई है कि अगर किसी भी हॉस्पिटल के साइबर रैनसमवेयर जैसे साइबर हमले का शिकार हो जाए तो आईसीयू में भर्ती मरीजों का इलाज जो है रुक सकता है और उनकी जान पर जो है खतरा भी पड़ सकता है। यानी कि पूरी तरीके से साइबर अटैक को लेकर जो है अब चेतावनी भी जारी की जा रही है। वहीं ये भी कहा गया है कि हमले के बाद मरीजों पर उनके असर की व्यवस्थित निगरानी भी नहीं की गई है। वहीं एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर किसी विकसित देश में साइबर सुरक्षा मॉडल भारत के संसाधन सीमित अस्पतालों पर सीधा लागू नहीं कर सकती है। वहीं इसको लेकर हॉस्पिटलों के 3 स्तर की तैयारियों के सुझाव भी दिए गए हैं। सबसे पहले कि हॉस्पिटल में कागज पर दवा का रिकॉर्ड, जिम्मेदार कर्मचारी की स्पष्ट भूमिका और नियमित मॉक ड्रिल होनी चाहिए। वहीं दूसरी ये भी कहा गया है कि सभी जरूरी डिजिटल सिस्टम का बैकअप भी जो है वो रखा होना चाहिए, उसको तैयार रखना चाहिए। और तीसरी बात, बड़े हॉस्पिटलों में मजदूर साइबर सुरक्षा ढांचे पर अतिरिक्त समीक्षा विकसित की जानी चाहिए। यानी कि पूरी तरीके से जो है 3 तैयारियों को लेकर चेतावनी दी गई है। चूंकि अगर साइबर हमला होता है तो कहीं ना कहीं आईसीयू में भर्ती मरीजों की स्थिति को लेकर जो है चिंता जताई गई है। चूंकि अगर देखा जाए तो हॉस्पिटल्स जो है अनुमान पूरी तरीके से आईटी पर बेस्ड जो होकर चलते हैं। अगर हॉस्पिटलों की मरीजों की निगरानी देखी जाए तो उनकी सभी चीजें, चाहे दवा की बात की जाए या फिर ईएचआर इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड हेल्थ की बात की जाए, वो सभी जो है एक तरीके से इंटरनेट से जुड़े होते हैं, डिजिटल सिस्टम पर निर्भर होते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर साइबर हमले से सिस्टम बंद हो जाते हैं तो इलाज जो है वो पूरी तरीके से प्रभावित हो सकता है, जिससे मरीजों की सुरक्षा पर जो है खतरा बन सकता है। तो इसको बिल्कुल भावना, आप सही बोल रही है, क्योंकि देखिए ये फिलहाल जिस प्रकार से मामले निकलकर सामने आए हैं बड़े बड़े अस्पतालों में तक देखा गया है, ऐसे में जरूरी है कि पहले से उसको लेकर मैनेजमेंट किया जाए। और क्योंकि मरीजों की जान के साथ एक तरह से ये खिलवाड़ हो जाएगा और साथ ही साथ उनकी जान पर बड़ा संकट भी होता हुआ नजर आएगा। ठीक है भावना, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के साथ जुड़ने के लिए।